समुद्र के खारे पानी में ताजे पानी के कंपोनेंट्स मिलना रिसर्चर्स के लिए बेहद हैरत अंगेज बात थी। इसका कारण जानने के लिए समुद्र की सतह पर रोपोस रोबोट को भेजा गया, जिसके द्वारा पता लगाया गया कि समुद्र के उस इलाके में समुद्री जीवों के साथ साथ ताजे पानी में मिलने वाले क्रिएचर्स भी मौजूद थे। ऐसे इंसिडेंट्स उन रीजन में नोटिस किए जाते हैं जहां नदियों का पानी समुद्र में जाकर मिलता है। साथ ही ये भी पता चला कि लीकिंग फ्लूइड नॉर्मल मीथेन बबल्स नहीं है, यानी ये फ्लूइड टेक्टोनिक ल्यूब्रिकेशंस हैं, जिसका रिसाव सी फ्लोर से लगभग 4 किलोमीटर के अंदर से हो रहा है।